ब्लेड आगे की ओर प्रस्थान करते हुए नजर आने वाले M590 के साथ एक शॉट कनेक्ट किया है। दूसरे की बारी यहाँ पे होने वाली है। एक और अगर शॉट कनेक्ट कर देते हैं तो नॉकआउट मिल जाएगा। यहाँ पे टीम RHK को सवाल पैदा नहीं होता चोक करने का, क्योंकि अगर आप चैंपियन डिस्ट्रक्टिव करना चाहते हैं, बट फ्लिकर, ओह माय गॉड, व्हाट अ क्विकर शॉट। एक और शॉट लगाने की कोशिश है यहाँ पे फ्लिकर के द्वारा। ताबड़तोड़ हमला RHK की पूरी टीम यहाँ पे रश कर चुकी है। सामने की ओर से ब्लेड को टेक डाउन किया जाएगा, लेकिन अब